मित्रों सुप्रभात। मित्रों, एक पेड़ पर एक कौवा रहता था और उसके नीचे ही जलाशय था, तालाब था, उसमें एक हंस रहा करता था। कौवे का विचार आया कि हंस से दोस्ती कर ली जाए और मौका देकर उसने हंस के सामने जाकर ये दोस्ती का प्रस्ताव भी रख दिया। हंस सज्जन स्वभाव का था, उसने कौवे के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। उसी पेड़ पर एक तोता और मैना रहते थे। तोते ने कहा कि ये कौवा और हंस दोनों भिन्न जाति के हैं, भिन्न स्वभाव के हैं, इनकी दोस्ती कैसे हो सकती है? भाई, मित्रता तो समान धर्मों में होती है, एक जैसे स्वभाव के आदतों वाले हों। मैना ने कहा कि हाँ, बात तो ठीक है, लेकिन इसमें भी कोई न कोई मुझे राज लगता है, क्योंकि एक जलचर है, एक थलचर है। खैर, दोनों में दोस्ती हो गई। एक दिन की बात है कि एक राहगीर वहाँ से गुजर रहा था, गर्मी के दिन थे। जब वो थक गया तो वृक्ष के नीचे आकर के उसने खाना खाया, पानी पिया और उसके बाद उसे थोड़ी सी झपकी आ गई। उसके मुंह पर थोड़ी सी धूप पड़ने लगी थी। उसी पेड़ की निचली डाल पर हंस बैठा हुआ था। उसने सोचा कि परोपकारी था बेचारा, उसका स्वभाव परोपकार का था। उसने सोचा कि इसके राहगीर के चेहरे पर धूप पड़ रही है, तो उसने पंख फैला करके उसकी धूप को रोक लिया। कौवा ये सब देख रहा था। वो ईर्ष्यालु हुआ, उसके भीतर ईर्ष्या पैदा हो गई। उसने कहा कि अच्छा, तो उसने रास्तागीर के चेहरे पर बीट कर दी। जब बीट कर दी तो उसने रास्तागीर जब ने आँख खोली तो देखा कि अरे, ये तो हंस बैठा हुआ है, और कौवा बीट करके उड़ गया। उसका गुस्सा हंस पर निकला। उसने अपना धनुष बाण उठाया और हंस को मार दिया। हंस तड़प कर नीचे गिर पड़ा। मित्रों, बेचारा हंस, जिसमें दूसरों की भलाई करने, अच्छाई करने का भाव था, वो कौवे की गलत संगति के कारण, बिना विचार किए उसकी दोस्ती के कारण अपने प्राणों से हाथ धो बैठा। कहने की आवश्यकता नहीं है कि हमारे बहुत सारे बच्चे कहीं न कहीं विद्यार्थी जीवन में हों या अन्यत्र हों, इसी तरह की बातों में आकर दोस्ती कर बैठते हैं। भोलेपन में भी ये विचार नहीं कर पाते हैं और उन्हें हानि उठानी पड़ती है। या कहीं न कहीं वे, कई घटनाएं ऐसी भी आई हैं कि वे किसी बुरी लत में आकर के फंस जाते हैं और कर्ज हो जाता है और आत्महत्या कर लेते हैं। घर वालों से कह नहीं पाते हैं। ऐसी घटनाएं आए दिन देखने को मिलती हैं। हम इससे प्रेरणा लें और अपने जीवन को सुरक्षित रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।